देखो ये हमारे सोहेल भाई की गाड़ी बनने के लिए आई है। अब हमें सोहेल भाई की गाड़ी बना रहे हैं। इसका इंजन फ्री है। अब हमने इसका मैग्नेट बहुत दिक्कत से खोला, बहुत जाम था, थोड़ा उसको साफ़ सफाई कराए, उसका पॉइंट भी साफ़ कराएंगे हम। देखो पॉइंट किस तरीके से पॉइंट की सेटिंग करवाएंगे। अभी एक पूरी गाड़ी हम पूरी बनवा करके आपको स्टार्ट करके बताएंगे। भाई सोहेल भाई की गाड़ी आई हुई है। ये देखो कितना बारीक बारीक लॉक है पॉइंट का, कितना बारीक है। इस तरीके से हम आप इसे चालू करवाएंगे। अब गाड़ी अभी हम फिटिंग करते हैं इसे हमने साफ़ सफाई करवा लिया पूरी। अभी साफ़ होने के बाद आपको बताएंगे और गाड़ी स्टार्ट होने के बाद आपको बताते हैं। बेटा थोड़ा पकड़ो ये मोबाइल। हमारे पास मोबाइल है, हमारा जो है तो कोई कैमरा वैमरा नहीं है। मेरी छोटी शॉप है बाबा ऑटो शॉप बड़गांव में, और हमारा मोबाइल नंबर है 971667209119। और इस चैनल को बाबा ऑटो चैनल, बाबा ऑटो बड़गांव चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को भी दबाइए। देखो अब हमने ये मैग्नेट फिट कर दिया। इस मैग्नेट को हम टाइट करवा देंगे पूरा। देखो अब हम इसका प्लग खोलेंगे। प्लग खोल के देखते हैं इसका करंट वरंट चेक करेंगे। अभी मैग्नेट तो लगा दिया हमने। लो बेटा भला मारो, भला आता है करंट। ओहो क्या बेहतरीन करंट आ रहा है। अब तो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। बस बेटा आप हो जाएंगी, ज़रूर हो जाएंगी। बताओ इसका प्लग का कैसा है। मारो बोला प्लग में भी देखते अपन करना। ऐसा पकड़ो। ओहो प्लग में भी करंट आ गया। तो गाड़ी चालू हो जाएगी हमारी। और पेट्रोल डाल देंगे। मैं हूँ भाई अशफाक मनियार, गली वाला बड़गांव। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को दबाइए आप लोग। और आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है मुझे। आप लोग सपोर्ट कीजिए। देखो हमने इसको प्लग उलग टाइट करवा दिया। पेट्रोल की नली बहुत हार्ड दिख रही है। पेट्रोल की नली बैठा दी। बेटा एक पाइप का टुकड़ा ले लो अपने पास से नली का। इसे चालू करवाएंगे, देखते अब चालू हो जाती है। इसका ऑयल भी चेक कर लिया हमने इधर से। ऑयल नट इसका ऑयल भी चेक कर लिया हमने कि ऑयल लेवल बराबर है और ऑयल भी सही है उसका। हम इसे स्टार्ट करके देखेंगे। सोहेल भाई आपकी आप गाड़ी स्टार्ट हो जाएंगी कुछ ही देर में। बेटा साफ़ सुथरा पाइप नहीं था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम। इसमें हम पेट्रोल भरवा कर देखते हैं। पेट्रोल में ऑयल डालें ना बेटा इसमें। हाँ ये गाड़ी 4 स्ट्रोक नहीं है, 2 स्ट्रोक है। इसे पेट्रोल में ऑयल लगता ही है। तो चालू करने के लिए सिर्फ थोड़ा स्टार्ट करने के लिए बगैर पेट्रोल ऑयल डाले के भी हो जाती थी, लेकिन ऑयल डालिए तो बेहतर है, बेहतर है। ट्रक की वायर मोट ओ जाम है, जाम है। मारो बोला थोड़ी किक मारो।
अब हमने गाड़ी स्टार्ट कर दी, स्टार्ट हो चुकी है हमारी गाड़ी, बहुत तुरंत स्टार्ट हो चुकी है। अब हम बाकी इसका काम करेंगे। देखो ब्रेक व्रेक भी फेल हो चुका है पूरा, ब्रेक, ये डिक्की टूटी हुई है, पूरी ख़राब है डिक्की, इसकी क्या हालत है देखो। तो इस गाड़ी को पूरी बनाएंगे। और ये देखो, ये हमारे दोनों भाई देखो हमारे यहाँ काम पे है, असलम भाई और नाजिम भाई। नाजिम भाई आप बोलना चाहेंगे कुछ? इस तरीके की हर बाइक काम करवा करके देते हैं यहाँ। कितनी भी पुरानी से पुरानी बाइक और नई बाइक हो, हर बाइक का काम करवा के देते हैं। हमारे पापा हमने इसके पहले एक वीडियो डाले थे, उस पापा उस SD का काम घर पे करवा रहे। तो छोटी शॉप है, गाड़ी लगाने के लिए जगह नहीं रहती है।